लगता है इसमें चॉकलेट है। अरे ये आवाज कैसी आ रही है? अबे देख क्या रहा है, चॉकलेट निकाल। अबे ये चॉकलेट नहीं है, भागो। इसमें तो मैंने चुंबक वाला गेम मंगवाया है। वैसे ये गेम अगर आपको भी खेलना है तो यहाँ से दबा के मंगा लो। बाकी इस गेम से मैं मम्मी को हराऊंगा। क्या बोल रहा है, मम्मी को हराएगा? हाँ और क्या। अच्छा ऐसी बात है तो आ जाओ फिर। थोड़ी देर बाद देखो ये चुंबक की गोटियां हम लोगों को इस सर्कल में रखनी है और जिसकी गोटी एक दूसरे में चिपक जाएगी वो हार जाएगा और हारने वाला जीतने वाले को 5000 रुपए देगा। ठीक है। चलो 3, 2, 1 रेडी।